प्लीज इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि जवैनिया गांव, जिसका नाम शायद दुनिया के नक्शे पर कहीं छुपा हुआ था, बिहार के भोजपुर में बसा एक शांत सा गांव अब धीरे धीरे खत्म हो रहा है। अचानक एक रात गंगा नदी ने अपना रूप बदल दिया। पहले सिर्फ पानी आया तो लोगों ने सोचा हर साल आता है, लेकिन इस बार पानी नहीं, तबाही आई है। एक के बाद एक घर मिट्टी में समाते गए। मंदिर, तालाब, स्कूल, सब कुछ निकल गया इस नदी ने। 50 से ज्यादा घर डूब गए, 500 से ज्यादा सपने बिखर गए। बचपन की हंसी, माओ के आंसू और बुजुर्गों की दुआएं सब बह गई। और जब लोग भागने लगे तो जमीन उनके पैरों के नीचे से फिसल गई। दोस्तों, सरकार अभी भी तस्वीरें खींच रही है और गांव हर पल गायब होता जा रहा है। जवैनिया अब एक कहानी बन रहा है, एक डरावनी कहानी जो सच है। आज भी वहाँ कोई रो रहा है, लेकिन दुनिया स्क्रॉल करके आगे बढ़ चुकी है। शायद हम भी किसी दिन ऐसे ही किसी कहानी का हिस्सा न बन जाए। इसलिए आज इंसानियत दिखाओ और वीडियो को शेयर करो, ताकि इस गाँव तक मदद पहुँच जाए।